हैलो एवरीवन, दिस इज़ डॉक्टर मुर्तज़ा। आज दा साडा जिहड़ा टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी टॉपिक है और इस चीज़ के पेशेंट्स मेरे को बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो मैं डिसाइड किया कि तुहानू इस टॉपिक के बारे च भी अज दस्या जाए। इतली सब तो पहले तो मैं तुहानू इहदा नाम दसदा, इहदा नाम है बाईपोलर डिसऑर्डर। बाईपोलर डिसऑर्डर हुंदा की है? बाईपोलर डिसऑर्डर दी तारीफ तो बाद मैं तुहानू इहदी मैडिसन दसांगा, इहदी कॉजेज़ दसांगा, इहदी सिम्पटम्स दसांगा और इहदियां किस्मां दसांगा कि किन्नियां किस्मां दा बाईपोलर डिसऑर्डर हुंदा। फिर उस हिसाब नाल जिहड़ी किस्म तुहानू फील हुंदी है कि तुहाडे च उहदी सिम्पटम्स आनियां शुरू हो गई हैं, वो वाली तुसी ट्रीटमेंट अपनी शुरू कर लेना। कोशिश करना कि मेडिसन तो बगैर इनू ट्रीट कर लीए, अगर मेडिसन ते चला जाए तो इनू फिर ट्रीट करन ते थोड़ा टाइम लगदा। बाईपोलर डिसऑर्डर हुंदा की है? बाईपोलर डिसऑर्डर नू अगर तुसी जनरल एक टर्म च डिफाइन करो तो इहदा मतलब हुंदा टेंशन, स्ट्रैस, डिप्रैशन, एंगजाइटी। ये सारिया चीज़ां कट्ठियां भी आ सकदियां और ये वन बाय वन भी आ सकदियां और ये बारी बारी भी आ सकदियां। डिप्रैशन की हुंदा है? डिप्रैशन हुंदा है जदों तुहानूं फ्यूचर दे ख्यालात परेशान करन, कल की होना, कल नूं ऐ ना हो जाए, शाम नूं ऐ ना हो जाए, परसों नूं ऐ ना हो जाए, अगले साल ऐ ना हो जाए, ऐ हो जाना, ऐ होण लगा, इहनूं कहिंदे ने डिप्रैशन। इहनां चीज़ां दे बारे च जिहड़ी परेशानी हुंदी उहनूं डिप्रैशन कहा जांदा। जिहड़ी एंगजाइटी है उह पास्ट दीआं चीज़ां दे बारे च परेशानी नूं एंगजाइटी कहिंदे ने। ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਪਾਸਟ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਝ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਸਟ੍ਰੈਸ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ, ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਸੀ ਮੇਰਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਇਹ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਝ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਇੰਝ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੰਝ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਡਿਪਰੈਸ਼ਨ ਔਰ ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਬਾਰੀ ਬਾਰੀ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਇਕੱਠਿਆਂ ਆਉਣਾ, ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਇਹਨੂੰ ਫੌਰਨ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਪਕੜ ਲਓ ਔਰ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਪਕੜ ਲਓਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਹਟ ਜਾਏਗਾ, ਅਗਰ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਪਕੜੋਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਸਵੀਅਰ ਹੁੰਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਔਰ ਸਲੋਲੀ ਸਲੋਲੀ ਮੈਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਵੀ ਦੇਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਲੀਨਿਕਸ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਲੜ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਆਪਣੇ ਘਰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਲੜ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਜਦੋਂ ਕਲੀਨਿਕ 'ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਡਾਕਟਰ ਨਾਲ ਵੀ ਲੜ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਸੂਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਉਹ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਸਟ੍ਰੈਸ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਚੁੱਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿ ਕੀ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਆ? ਇਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੂਡ ਸਵਿੰਗਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਮੂਡ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦਾ, ਯਕਦਮ ਤੁਸੀਂ ਇੰਝ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਯਕਦਮ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਕਿਸੇ ਵਕਤ ਇੰਨੇ ਅੱਛੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕਦੀ ਬੁਰਾ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਇਹ ਕਦੀ ਗਲਤ ਗੱਲ ਕਰ ਵੀ ਸਕਦਾ, ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਇੰਨੀ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੋਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਦੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇੰਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਮੂਡ ਸਵਿੰਗ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਇਹ ਸੈਕਿੰਡਸ 'ਚ ਮਿੰਟਸ 'ਚ ਹੁੰਦੇ। ਹੁਣੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਬੈਠੇ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਸੀਗੇ, ਹੁਣੇ ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋਗੇ ਮੈਂ ਕਿ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਕੀ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨੋਰਮਲੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੁੱਸਾ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੁਣੇ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਹੱਸ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਕੋਈ ਐਸੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਤੁਹਾਡਾ ਮੂਡ ਚੇਂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਗੁੱਸੇ 'ਚ ਆ ਗਏ। ਅਤੇ ਇਹ ਮੂਡ ਸਵਿੰਗਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਇਹ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਦਾ ਇੱਕ ਪਹਿਲੀ ਪੱਕੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼, ਇਹ ਬਾਈਪੋਲਰ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਐਨਰਜੀ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਐਨਰਜੀ ਤੋਂ ਮੁਰਾਦ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਮਟਾਈਮ ਐਕਟਿਵ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਮਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਡਿਪਰੈਸ ਹੋ ਕੇ ਡਿੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਐਕਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਕਦੇ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਜਾਨ ਇੰਨੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਰੇਸਿੰਗ ਐਨਰਜੀ ਫੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦੇ ਤਾਂ ਬਿਮਾਰ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਐਨਰਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋਏਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ 'ਚ, ਫੀਲ ਹੋਏਗੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡਿਸਕਸ਼ਨ 'ਚ, ਫੀਲ ਹੋਏਗੀ ਸਮਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਈਡੀਆਜ਼ 'ਚ, ਫੀਲ ਹੋਏਗੀ ਸਮਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਰਡ ਵਰਕ 'ਚ, ਫੀਲ ਹੋਏਗੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਆਏਗਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਐਨਰਜੀ ਹੈ। ਇਹ ਦੂਸਰੀ ਇਹਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਓਵਰ ਐਨਰਜੀ ਸ਼ੋ ਕਰੇ ਉਹ ਫੌਰਨ ਆਪਣੇ ਟੈਸਟ ਕਰਾਏ ਔਰ ਗੌਰ ਕਰੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਿਮਟਮਸ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਇਹਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡੇ ਟੂ ਡੇ ਲਿਵਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਨਾਲੋਂ ਇਸ ਸਾਲ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੁੰਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਸਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਤਕਲੀਫ ਦਾ, ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ, ਮੁਸ਼ਕਲ ਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ ਔਰ ਉਹ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਆਪਣੇ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਨਾਲ, ਐਟੀਚਿਊਡ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਜਾਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਆਪਣੇ ਅਰਾਊਂਡ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ
दूर करते जा रहे हैं, खिलाफ करते जा रहे हैं अपने। उन्होंने पता नहीं लगता लेकिन लोग उन्होंने तो कतराना शुरू हो गए हैं, आहिस्ता आहिस्ता लोग उन्होंने तो डरना शुरू हो गए हैं। फिर इन लोगों हैलूसीनेशनस होंगे ने, हैलूसीनेशनस की होंगे ने, एवें तो लगे कि वह मेरे पिछे बंदे ने, वह मैनू मार देगा, वह मेरे मैनू कुछ कह लगा, मैनू फील होए कि उत्थे हुणे कोई खड़ा सी, उत्थे कोई खड़ा सी। इस तरह हैलूसीनेशनस होनियां जिन्होंने आप अक्सर दम दरूद करा लै जाने, बाबियों को लै जाने, असं कहने कि इनू इनू जिन चिंबड़ गया, इनू यह हो गया वह हो गया, ऐसा कुछ नहीं होया होंदा, उन्हें बाइपोलर डिसऑर्डर शुरू होया होंदा। हैलूसीनेशन और डिल्यूजनस ये सारिया अपनिया घड़िया हुई चीज़ा होंदिया, अपने दिमाग ने घड़िया होंदिया, लिहाजा तुसी इन्हों का मैडिकल इलाज कराओ, जिहड़ा कि अगे तुहानू मैं दसन लगा वह सब तो आसान है, और इनू बाबियां तो और दूसरे इलाज तो बचाओ, अदरवाइज सारी उम्र लई इस कैफियत च डीपर और डीपर डिगदा जाएगा बंदा। हुण इहदियां तुहानू मैं दसदा इहदियां किस्मां किन्नियां होंदियां। बाइपोलर डिसऑर्डर दियां टोटल चार किस्मां ने। पहली किस्म है कि इहनू टाइप वन कहिंदे, जिहड़ा टाइप वन है उहदे च तुहानू अगे मैं डेफिनेशन दसी कि डिसऑर्डर डिप्रैशन ते एंगजाइटी का नाम बाइपोलर डिसऑर्डर है। टाइप वन दे विच डिप्रैशन ज़्यादा आंदा ते एंगजाइटी घट आंदी है, तो आते भी अल्टरनेट बेसिस पर है, यानी जो एंगजाइटी होएगी उदो डिप्रैशन नहीं होएगा, तो जो डिप्रैशन होएगा उदो एंगजाइटी नहीं होएगी। ये बारी बारी आते हैं और एक कदे भी कोई भी आ सकता है, इन चो समटाइम बहुत अरसे एंगजाइटी रही, समटाइम बहुत अरसे डिप्रैशन रहा, लेकिन एंगजाइटी ये घट होंगी, डिप्रैशन ये ज़्यादा होंगे। जी टाइप टू है, सैकेंड टाइप, वो डिप्रैशन भी होंगे तो एंगजाइटी भी होंगी है, दोनों होंगे ने। पहले तो बारी बारी आते हैं ना, ये दूसरे विच दोनों आते हैं और दोनों ही काफ़ी सवीयर होंगे ने। टाइप टू जो बाइपोलर है ये खासा सीरीयस होता है। टाइप थ्री जोड़ा उन्हों साइक्लोथैमिक बाइपोलर कहते हैं, वो जरा नॉर्मल जहा हों, जो किसी ने भी हो सकता, एवें असं टुरे जाने समटाइम सानू गुस्सा आ जाता, तुम ये समझो कि तुम साइक्लोथैमिक तो उदो पैर रखिया, उदो तुम एंट्रेंस ली है साइक्लोथैमिक डिसऑर्डर, इनू अवॉइड कर लो, हुणे तो ही बच जाओ। तो चौथी जी टाइप होंगी उन्होंने लोगों को होंगी जोड़े ड्रग्स यूज करते हैं या अल्कोहल का बहुत इस्तेमाल करते हैं, या उन्होंने मेडिसन ऐसा लिया होंगे ने जिमें एंटीबायोटिक्स बहुत यूज की, या टैलीनॉल पेन किलर्स इस तरह दाफ़ी सारिया मेडिसन यूज़ की, वो साइड इफेक्ट्स के तौर पर उन्होंने ये किस्म का बाइपोलर डिसऑर्डर होंगे। ये चौथी किस्म है, ये अदरस सारिया चीज़ा आ जाएगा ने, जड़ी भी कोई तुम चीज़ स्ट्रैस दी है, डिप्रैशन दी है, टेंशन दी है, एंगजाइटी दी है, वो ये चौथी किस्म च आती है, इन पहलिया तिना तो अलावा। हूँ इन दस्मों तो बाद मैं तुम्हें यदि सिमटम्स दसदा कि सिमटम्स की हो सकती हैं। सब तो पहली यदि सिमटम थानू देखना चाहिए कि तुम मूड स्विंग्स जिम्मे मैं दसिया मूड चेंज तो नहीं हो रहे, बार बार चेंज हो रहे। दूसरी यदि किस्म है तुम्हारी स्लीप डिसऑर्डर हो जाता, थोड़ी नींद डिस्टर्ब हो जाती है, थोड़ी नींद रात को लेट दो बिस्तर से तो ख्यालात आने शुरू हो जाते हैं, नींद आती नहीं, कभी इतों जंप करता दिमाग तो वह उत्थे पहुँच जाता, तो उतों जंप करता दिमाग तो उत्थे पहुँच जाता। इस डिसऑर्डर होंदया सार फौरन अपने आप में चैकअप करवाओ कि तुम्हें बाइपोलर डिसऑर्डर तो नहीं हो रहा। दूसरी है कि तुम अपना काम मिस करना शुरू कर देंगे, तुम अगर स्टूडेंट हो तो अपना पढ़ाई मिस करना शुरू कर देंगे, अगर तुम कितने वर्क करते हो तो अपना वर्क मिस करना शुरू कर देंगे, छुट्टियां करन की आदत पै जाती है, तुम चाहते हो कि मैं अज ना जावा, अज मैं घर ही रवान, अज मैं डिग्या रवान, अज मैं यह सोच लवान, अज मैं यह कर लवान, यह कर लवान, तुम अवॉयड करते हो वर्क, तो जो वर्क में अवॉयड करना शुरू कर दो, ये दूसरी निशानी है। तीसरी यदि निशानी है कि तुहाडी जजमेंट वीक होंदी जांदी है, तुसी जो चीज़ों असैस करते हो जिवें आपां दो जमा दो कहने चार, तो समटाइम तुसी कहना चार चाहते हो, तुसी कह पंज दिंदे हो, दो जमा दो तीन या पंज, एक्चुअली तुहाडे दिमाग से मैं चार कहना, लेकिन तुसी एवें कुछ होर कह जांदे हो, तुहाडी जजमेंट वीक हो जाती है, तुसी चीज़ों दी असैसमेंट गलत करनी शुरू कर देंदे हो, यह इंज होएगा तो यह फायदा हो जाएगा, मैं यह बिजनेस करांगा तो यह हो जाएगा, और तुहाडी जजमेंट रोंग होंदी है और तुसी वो नुकसान उठाते हो, ये चीज़ों कवर कर लो। शुरू तो ही जो आनियाँ शुरू हो फौरन समझ जाओ कि तुम्हें बाइपोलर डिसऑर्डर होना शुरू हो गया, तुसी जजमेंट अपनी रोक दो और किसी होर दे मशवरे नाल चलना शुरू कर दो, ये अगली निशानी। फिर इस तरह ही
जिहड़ी जुबान है वह तेज़ तेज़ बोलना शुरू कर देंगे। समटाइम तुसीं नोट कर दिओ कि तुसीं टॉक तेज़ कर रहे हो, बड़ी एनर्जी नाल टॉक कर रहे हो, गुस्से च आके तो जो बंदा बोलता ना तो जिवें तेज़ तेज़ बोलता। इस तरह समटाइम तुसीं नॉर्मल बोल रहे होंगे हो, एक्चुअली वह नॉर्मल नहीं होंदा, तुहानू बाइपोलर डिसऑर्डर हो रहा होंदा, तुहानू तो नॉर्मल लग रहा होंदा, लेकिन जिहड़े दूसरे लोग देख रहे उन्हां नू लग रहा होंदा कि तुसीं तेज़ तेज़ बोलना शुरू हो गए हो, हाइपर हो रहे हो, गुस्से च बोल रहे हो, जबकि तुसीं समझ रहे हो कि मैं नॉर्मल बोल रहा। इहनू कहिंदे ने टॉकिंग फास्ट या टॉकिंग रैपिड, इहदा भी ध्यान करो। फिर अगली है तुहानू ख्यालात बहुत तेज़ आते हैं, इन्नी स्पीड नाल ख्याल आते हैं, इहनू कहिंदे ने रेसिंग थॉट्स, यानी एक सैकंड से तुसी यह सोच रहे थे, अगले सैकंड तुसी दूसरी चीज़ सोच रहे थे, अगले सैकंड तुसी अगली ते पहुँच गए, अगले सैकंड अगली ते पहुँच गए, फिर घूम के इस तरह ही तुसी बार बार नवे तो नवे ख्याल तुहानू आते रहते हैं, रेसिंग थॉट्स हो जाते हैं। रेसिंग थॉट्स जो आने शुरू हो जाए तो अपना ख्याल करो कि तुहानू ये बाइपोलर डिसऑर्डर हो सकता है। फिर थोड़ी एक्सट्रीम सैडनेस आते पैचेस आते हैं थोड़े, यानी छोटे छोटे टुकड़े आते हैं लाइफ, जिसे तुसी समझते हो कि तुसी नॉर्मल बैठे हो जबकि तुसी बहुत ज़्यादा सैड बैठे होंगे हो, तुहाडे फेस नू देख के कोई दूसरा बंदा दस सकता कि तुसी सैड हो, तुसी परेशान हो, जबकि तुहानू नहीं पता लग रहा होंदा कि मैं सैड हाँ, दूसरे नू पता लग रहा होंदा सैड है। तो जदों तुहाडे घर दे चीज़ मैनशन करन तुहानू दसन कि हाँ पुत्तर अज तू सैड बैठा की गल है, तो तुसी ये ना कहो कि हाँ मैं नहीं सैड, तुसी अपने आप नू कवर करो, एक्सरसाइज करो, अपनी थैरेपी करो, दोस्तों को ले जाके बैठो, हंसना खेलना शुरू कर दो, चैक करो कि कित्थे खराबी है जिहड़ा मैं इन्हां नू सैड लग रहा, जबकि मैं तो सैड है ही नहीं सी, तो इन्हां नू क्यों सैड फील हो रहा, इस चीज़ नू नोट करो। फिर इस तरह तुहाडे खाण पीन की हैबिट्स चेंज हो जांदियां ने, ईटिंग डिसऑर्डरस पैदा हो जांदे ने, यानी तुसीं अगर पहले कुछ पसंद करते सी फिर तुहानू कुछ चीज़ां चंगीयां लगनियां शुरू हो जांदियां, लेकिन तुसीं खांदे भी टाइम ते नहीं, अगर तुसी 6 बजे खाना खा लेंदे सी हुण कदी 9 बजे खा रहे हो, कदी रात नूं 12 बजे खा रहे हो, कदी 4 बजे खा रहे हो, फिर उस तो बाद कहिंदे मैनूं भुख नहीं लगी। ईटिंग हैबिट्स चेंज हो जांदियां ने, तुहाडियां चीज़ां चेंज हो जांदियां ने, तुहाडे खाने की टाइमिंग चेंज हो जाती है, घट वध चेंज हो जाता है, घट खाते हो तो वध खाण लग जाते हो, वध खाते हो घट खाण लग जाते हो, यानी डिसऑर्डरस आ जाना, ईटिंग हैबिट्स बदल जांदियां ने, यह भी एक इहदी सिमटम हैगी है। फिर तुहाडा वेट च डिसऑर्डर हुंदा है, ਤੁਹਾਡਾ ਵੇਟ ਜਾਂ ਤਾਂ ਵਧਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਐਬਨੋਰਮਲੀ ਵਧਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਐਬਨੋਰਮਲੀ ਘਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਇਹ ਵੇਟ ਡਿਸਆਰਡਰ ਵੀ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ 'ਚੋਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਹੈ। ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪਛੇਮਾਨ ਰਹਿਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਯਾਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗਿਲਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਗਿਲਟ ਮੀਨ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਹੀ ਅੰਦਰ ਚੀਜ਼ ਖਾਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕਰ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਗਿਲਟ ਹੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਗਿਲਟ ਹੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਉਹ ਬੰਦਾ ਉਹ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਵੀ ਚੁੱਕਿਆ ਹੋਏਗਾ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲ ਰਹੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਗਿਲਟ ਫੀਲ ਹੋਈ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਨੋਇਜ਼ ਤੋਂ ਸੈਂਸਿਟਿਵ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਬੱਚਾ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਰਿਹਾ, ਬੱਚਾ ਰੋ ਰਿਹਾ, ਬੱਚਾ ਖੇਡ ਰਿਹਾ, ਸ਼ੋਰ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਟੀ ਵੀ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਲੱਗਿਆ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ 'ਚ ਲੱਗਿਆ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਸਪੀਕਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚੀ ਆ ਰਹੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਸਟਰਬ ਕਰਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਦੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਚੜ੍ਹਦਾ ਉਹਦੇ 'ਤੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਸਿਰ ਦੁਖਦਾ, ਇਹ ਨੋਇਜ਼ ਡਿਸਆਰਡਰ ਵੀ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਵੀ ਐਕਚੁਅਲੀ। ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੇ ਕਦੇ ਫੋਕਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਪਿਛਲੇ ਲੰਮੇ ਮੈਂ ਇਸ 'ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਜਦੋਂ ਇਹਦਾ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਪਿਛਲੀ ਚੀਜ਼ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ, ਦੂਸਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਪਿਛਲੇ 'ਤੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਪਿਛਲਾ ਛੱਡ ਦਿਓ, ਹੋਰ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਫੋਕਸ ਰਿਮੂਵ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਡਿਕਰੀਜ਼ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੋਕਸ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਫਿਰ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਹੀ ਇੱਕ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਕੰਮ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ, ਇਹਨੂੰ ਵੀ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ 'ਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰੋ। ਫਿਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਈਸਾਈਡਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਿਆਲਾਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਕਰਨ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਡੈਮੇਜ ਕਰਨ ਦੇ, ਆਪਣਾ ਖੂਨ ਕੱਢਣ ਦੇ, ਆਪਣਾ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰਨ ਦੇ, ਇਹ ਖਿਆਲਾਤ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਮਾਰੀ ਜਾਵਾਂ, ਇਹ ਐਕਸਟ੍ਰੀਮ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਹੈ, ਇਹ ਸੈਕਿੰਡ ਕੈਟੇਗਰੀ 'ਚ ਹੈ, ਸੈਕਿੰਡ ਟਾਈਪ ਹੈ ਇਹਦੀ, ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਵਾਈ ਦੀ ਸਖਤ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਫੌਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਵਾਈ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰਦਿਆਂ ਲਈ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣੋਗੇ ਅਤੇ ਬਾਹਰਲਿਆਂ ਦੀ ਵੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣੋਗੇ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਲਈ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਕੀ ਹੈ? ਇਹਦੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤਰੀਕੇ ਨੇ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਨੂੰ ਟ੍ਰੀਟ ਕਰਨ ਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਈਪੋਲਰ ਡਿਸਆਰਡਰ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੇ, ਇਹ ਗਲਤ ਗੱਲ ਹੈ।
दवाई तो रब ने दवा तो हर चीज़ की बनाई है, वह बीमारी नहीं पैदा की जिहदा इलाज नहीं पैदा किया। पहले इलाज बनाया फिर वो बीमारी बनाई है, तो इसलिए तो दिमाग चो कढ़ दो कि तुम ठीक नहीं हो सकते। हाँ अलबत्त जी ट्रडिशनल मेडिसन ने जड़िया रूटीन च जिन्हों फार्मास्यूटिकल या आप जो दूसरी ड्रग्स ने उन्होंने तो ठीक होना मैनू नहीं नज़र आया कोई उन्होंने ठीक होया हो बंदा। उस गोली का एक फायदा तो नो साइड इफेक्ट है, तुम इंटरनेट पर उस गोली का नाम पढ़ के तो उन्होंने पा के देख लेना टी वी पर अपने यूट्यूब पर या गूगल पर तो 8-9 साइड इफेक्ट नज़र आ जाते। तुम जदों भी कोई गोली खाओ वो नाम इंटरनेट पर पाओ तो साइड इफेक्ट्स चैक करो, अगर वो साइड इफेक्ट्स तुम ज़्यादा सीरीयस लगते हैं फायदे नालों फिर उस गोली नूं लैण दा फायदा कोई नहीं। एक तुसी चीज़ ठीक करो तो 9 खराब कर लो, व्हाट्स द पॉइंट, वह कोई फायदा नहीं उस गल का। हुण आ जाओ तुसी दूसरी थैरेपीज़ वल। इहदी एक थैरेपी लाइट थैरेपी भी होंदी है, एक इहदी थैरेपी म्यूजिक थैरेपी भी होंदी है, एक इहदी थैरेपी मैडीटेशन भी होंदी है। मैडीटेशन योगा चले जाओ, बहुत सारिया चीज़ा तुहानूं उहदी थैरेपी दिंदियां ने, उहदे च तुहानूं सुकून भी दिंदियां ने। साढ़े कोल टाइम थोड़ा नहीं तो मैं तुहानूं इहदी होर भी काफ़ी सारी डिटेल्स दसदा। इहदी फिजिकल एक्सरसाइज भी इहदी बहुत वड्डी थैरेपी है। फिर लाइफ स्टाइल चेंज कर दिओ, वह भी यह चेंज कर सकती है, तुहाडे थॉट्स नूं चेंज कर सकती, लाइफ स्टाइल नूं अपने नूं पॉजिटिव कर लो, कितें जाना आना शुरू कर दिओ, कितें दोस्तों च बैठना शुरू कर दिओ, खेलना शुरू कर दिओ, गेम शुरू कर दिओ, एक्सरसाइज शुरू कर दिओ, जिम जॉइन कर लो, ग्रुप चेंज कर लो अपना, हसन खेडन वाले लोगों नाल मिलना शुरू कर दिओ। ये तुहाडी लाइफ स्टाइल चेंजेस है, ये तुहानूं खासा हैल्प आउट करनगे। फिर ये तुहानूं मैं मैडिसन दसदा, इहदी सब तो इफेक्टिव और अच्छी मैडिसन जिहड़ी है उहदा नाम है इग्नेशिया, इग्नेशिया 1M। ये सारिया मैडिसन तुसीं इकट्ठियां भी कर सकते हो तो एक कल्ली कल्ली भी लै सकते हो, ये डिपेंड करता कि तुहानूं किस किस्म के हुण उहदे जरूरत है मैडिसन की, तुसीं किहड़ी स्टेज पर हो, किहड़े लैवल पर हो। अगर तुहानूं सुइसाइडल थॉट्स आ रहे हैं तो फिर इहदी दवाई है ऑरम मेटेलिकम, AURUM मैट, ऑरम मैट 200, ये 5 ड्रॉप्स 1 एक दफ़ा लै लिया करो रोज, या इग्नेशिया और ऑरम मैट तुसीं इकट्ठियां करके दोनों भी लै सकते हो। फिर इहदी दवाई एक कैनाबस भी है, इहदी एक दवाई हायोसाइमस भी है, इहदी एक दवाई लैक्सस भी है, LACHESIS। जब तुहाडा बीपी वध जांदा होवे, तुहानूं गुस्से च बीपी तेज़ हो जाता, तुहानूं पता नहीं लगता, उदों इहदी दवाई लैक्सस है। फिर इहदी होर भी बहुत सारिया दवाइया ने, स्टैफी साइगेरिया भी इहदी दवाई है, मैडोरिनम भी इहदी दवाई है, एनाकार्डियम भी इहदी दवाई है, सट्रामोनियम दवाई है, जदों तुहाडा मर्जा नूं दिल करे। एक तो आरोमेट दसी ना असी मर्जा नूं दिल करे, खुदकुशी करन नूं ख्याल आ रहा, एक सट्रामोनियम जदों तुहाडा मर्जा नूं दिल करे नाल रोना भी आवे तुहानूं, उदों इहदी दवाई है सट्रामोनियम। ये सारिया चीज़ों के नाल नाल तुसीं फैटी एसिड्स लिया करो, ओमेगा 3 लेना शुरू कर दिओ, एक्सरसाइज करो। मैं तुहानूं हुण गिनती 4-5 चीज़ा दस दिना, फॉरन एक्सरसाइज शुरू कर दिओ, फॉरन अपना पानी 4 लीटर कर दिओ, फॉरन एक चमच ऑलिव ऑयल रात को पीना शुरू कर दिओ, फॉरन अपने ग्रुप चेंज करो, हसन खेडन वाले लोगों च बैठना शुरू कर दिओ, फॉरन ओमेगा 3 के कैप्सूल्स लेने शुरू कर दिओ, फिश खानी शुरू कर दिओ, हो सके तो तुसी थोड़ी देर जिहड़ा अपना बाथटब हुंदा उहदे च बैठना शुरू कर दिओ। पानी वाटर एक बहुत वड्डी थैरेपी है पूरे जिसम दी, ब्रेन दी, ते रात नूं हो सके ते टाइम नाल सो जाया करो। अगर तुहानूं नींद दा इशू है, अद्धा चमच तुसी खशखश, ब्लैक खशखश हुंदी जिहड़ी, उह ज़्यादा इफेक्टिव है वाइट नालों, अद्धा चमच खशखश रात नूं गर्म दुध च पा के उह पी लिया करो, दुध भी ते खशखश भी खा ली। बादाम खाया करो दोपहर नूं, 15-20-25 बादाम एवें मुट्ठी भर के रख ली, वह खाते रहे। ते एक्सरसाइज सब तो वड्डी थैरेपी है। मेरा ख्याल है कि मैं थोड़े वक्त च तुहानूं काफ़ी सारिया चीज़ां समझाने च काबिल होया होवांगा, उम्मीद है कि तुहानूं इहदे नाल फायदा होएगा। मेरी बड़ी कोशिश हुंदी है कि मैं तुहानूं जिन्नी डिटेल हो सके दस दिया, तुहानूं डॉक्टरां तों बचा लवां, तुहानूं ना जाना पवे कितें, तुसीं इहदे ते अमल करो। जिन्हां लोगों नूं बाइपोलर डिसऑर्डर नहीं भी है, वह अपनी लाइफ स्टाइल नूं हुणे तों हैल्दी और पॉजिटिव कर लो, ताकि उन्होंने कभी जिंदगी बाइपोलर डिसऑर्डर या टेंशन या डिप्रेशन का मर्ज ना लगे। तो हूँ जाना जाना तो एक अच्छी गल दस दें कि बहुत सारे लोग अपनी वडाई नू, अपनी बड़ाई नू, अपने आप नू वड्डा शो करन लई बहुत सारे काम करते हैं, या तो वह खुद नुमाई करते हैं, यानी खुद दी गल्लां नू बढ़ा चढ़ा के दसते हैं, तो या वह दूसरे नू छोटा करन दी कोशिश करते, जिहड़ा उहदे कोल बैठा हुंदा उहदियां बुराइयां करके।
या जिहड़ा नहीं कोल बैठा हुंदा उहदियां बुराइयां करके दूसरे नूं छोटा करन दी कोशिश करदे अपने आप नूं वड्डा करन लई। इस तरह कदी कोई वड्डा नहीं हो सकदा। जदों तुसीं अपने आप नूं वड्डा करना ना ते वड्डे कम करो, अच्छे कम करो, दूसरियां दे कम आओ, दूसरियां नूं जा के हैल्प आउट करो, दूसरियां नूं खाने खवाओ, दूसरियां दे घरां च चीज़ां दे के आओ, गरीबां दे घरां च चीज़ां दे के आओ, तुहाडा अपने आप रिस्क वधना शुरू हो जाएगा, तुहाडी अपने आप रोज़ी वधनी शुरू हो जाएगी और तुहानू लोग अपने आप महान और वड्डा समझना शुरू कर देंगे। इस काम नूं एक दो चार दिन या महीना या छे महीने नहीं करना, इस काम नूं जिंदगी की आदत बना लो ते तुसीं देखो कि तुसीं वड्डे हुंदे हो कि नहीं। किसी की बुराई करन नाल कदे कोई वड्डा नहीं हुंदा, हमेशा अपने कम्मां नाल वड्डा हुंदा। जदों लोग वड्डा कहन उदों तुसीं वड्डे हुंदे हो, जदों तुसीं अपने आप नूं आप वड्डा कहो उदों तुसीं वड्डे नहीं हुंदे। ते मेरा ख्याल है कि इत्थे हुण बस करिए, अज लई इन्ना ही काफ़ी है। फिर अगली दफ़ा किसी होर टॉपिक ते तुहाडे नाल गल करांगे। मेरे लिए दुआवां करना, थैंक यू वेरी मच, टेक केयर, बाय बाय।